الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله محترم بھائیوں بزرگوں اس وقت ہم لوگ دنیا میں قلیل تعداد میں ہیں اور بے سر و سامان ہیں اور مظلوم ہیں، حالات میں گھرے ہوئے ہیں اور ساری دنیا وہ ہمیں ترچی نگاہ سے دیکھتی ہے اور ہمیں اپنے لیے آفت اور مصیبت سمجھتی ہے اور ہمیں ختم کرنے کے لیے وہ ہر وقت کوشش کرتی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت کی پیشن گوئی فرما دی ہے اپنی حدیث میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یوشک ان تداعی علیکم الامم کما تداعی الاکلۃ علی قصعتہا قیل او من قلۃ نحن یومئذ یا رسول اللہ قال بل انتم یومئذ کثیر ولکنکم غثاء کغثاء السیل ولا ینزعن اللہ من صدور عدوکم المہابۃ منکم ولا یقذفن فی قلوبکم الوہن قیل وما الوہن یا رسول اللہ قال حب الدنیا وکراہیۃ الموت۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ابو داؤد شریف کی یہ روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسا وقت آئے گا کہ تمہارے اوپر تمام قومیں ٹوٹ پڑیں گی، جیسا کہ کھانے والے پیالے پر ٹوٹ پڑتے ہیں، یعنی تمہیں دبوچیں گے، تم پر حملہ کریں گے، تمہیں لقمہ تر بنائیں گے۔ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہماری تعداد اس وقت بہت کم ہوگی، اس لیے ایسا ہوگا؟ فرمایا نہیں، تمہاری تعداد بھی بہت ہوگی، بلن تم یوم دن کثیر۔ اور اگر دیکھا جائے اول صدی سے اور مسلمانوں کی ابتدائی تاریخ سے تو اس کے اعتبار سے الحمدللہ تعداد بھی کم نہیں ہے۔ فرمایا نہیں، تعداد کا کم ہونا اس کی وجہ نہیں ہوگا، ولکنکم غثاء ان کا غثاء اس سیل، تمہارا بے حیثیت ہو جانا اس کی وجہ ہوگا، تمہارے اندر کوئی وزن نہیں ہوگا، کھوکھلے ہو جاؤ گے۔ ولکنکم غثاء ان جھاگ کی حیثیت ہو جائے گی، جیسا کہ سیلاب کا جھاگ ہوتا ہے ایسا جھاگ بن جاؤ گے تم۔ جھاگ کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے، جھاگ کو ادھر ادھر پھینک دیا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بھی جھاگ کا قرآن شریف میں استعمال فرمایا ہے اپنے قرآن شریف میں کہ انزل من السماء ماء فسالت اودیۃ بقدرها فاحتمل السیل زبدا رابیا، کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی برسایا تو وادیوں میں اور ندی نالوں میں پانی بہ رہا ہے،
सालत औदिया तुम भी कदर रहा, अपने अपने वसात के मुताबिक और अपने अपने ज़र्फ के मुताबिक नदी नालों में पानी बहराए, पहतमल सैल जबदर राबिया, और सैलाब में झाग भी आता है ऊपर, और एक झाग अल्लाह ताला फरमा रहा है मा यूकिदून अलैहि फिन्नार इब्तिगा हिलियतिन औ मताइन ज़बदुम मिस्लु, के सुनार सोने चांदी को तपाते हैं जेवर बनाने के लिए या बर्तन बनाने के लिए, तो उससे भी झाग निकलता है। अल्लाह ताला फरमाता है फअम्मा ज़बदु, दोनों झाग, पानी का झाग भी और ये सोने चांदी का झाग भी, फयज़हबु जुफाअ, ये बेकार चला जाता है और इधर उधर फेंक दिया जाता है। वम्मा मा यनफ़ु अन्नास फयमकुसु फिल अर्द, और जो नफ़ा पहुंचाने वाली चीज़ है, लोगों को जो फ़ायदा पहुंचाती है चीज़, वो ज़मीन में बाकी रह जाती है, फयमकुसु फिल अर्द, कज़ालिका यद्रिबुल्लाहु अल-अम्साल, ऐसे ही अल्लाह मिसालें दे के तुम्हें समझाना चाहता है। पानी का झाग ख़त्म हो जाता है, कोई हैसियत नहीं, पानी बाकी रहता है, पानी को पायदारी अल्लाह ताला नसीब फरमाता है, उसको टंकियों में भरा जाता है, उसको फ्रीज में रखा जाता है, उसको जान से ज़्यादा अजीज समझा जाता है, पानी को ज़िंदगी की निशानी समझा जाता है, और झाग को फेंक दिया जाता है। सोना चांदी बाकी रहता है दुनिया में, क्यों? नफ़ा है उसके अंदर, और झाग उसको फेंक देता है, सुनार फेंक देता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐसे ही मिसाल पेश करता है, अगर तुम्हारे अंदर भी नफ़ा है, तुम नफ़ा पहुँचा सकते हो लोगों को, तो तुम्हारी हैसियत बाकी रहेगी, और अगर तुम झाग बन जाओगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा तुम्हारे अंदर, कोई कीमत नहीं होगी, तो तुम भी फेंक दिए जाओगे। तो ये कुरान में अल्लाह ताला फरमा रहा है, मिसाल दे रहे हैं हम, इस मिसाल से क्या निकलता है? यही निकलता है कि जो चीज़ नफ़ा पहुंचाती है वो बाकी रहती है, जिसके अंदर नफ़ा नहीं होता है वो ख़त्म हो जाती है। ये उम्मत भी अगर अपने आप को नाफे बना लेगी, अगर अपने अंदर फ़ायदा पैदा कर लेगी कि हम फ़ायदेमंद हैं, तो ये बाकी रहेगी। दुनिया के लोग भी अगर ये महसूस कर लेंगे कि इनके अंदर फ़ायदा है, तो वो दिलो जान से चाहेंगे। अल्लाह ताला भी फ़ायदेमंद चीज़ को बका और जावेदानी नसीब फरमाता है। तो झाग की कोई हैसियत नहीं होती है, और नफ़ा बख्श चीज़ की हैसियत होती है। आप अपने अंदर किसी भी एतबार से कीमत पैदा कीजिए, नफ़ा पैदा कीजिए, ये अल्लाह ताला हमें समझा रहा है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम झाग बन जाओगे। जब इंसान झाग बन जाता है, तो फिर उसको तो फेंक दिया जाता है, गुस्सा उनका गुस्सा इस सैल, जिस सैलाब का झाग होता है। और फरमाया वला यंज़ि अन्नल्लाहु मिन सुदूर अदुविकुम अलमहाबता मिनकुम, कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों से, वला यंज़ि अन्नल्लाहु मिन सुदूर अदुविकुम, तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारी हैबत और रौब छीन लेगा, तुम्हारा रौब खत्म हो जाएगा, अल्लाह ताला निकाल देगा। रौब रहता है, अहले ईमान का रौब रहता है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी एक खसूसियत यह है कि मुझे रौब से मदद दी गई है, एक महीने की मसाफत से मेरा रौब पहुंच जाता है, दुश्मन एक महीना की मसाफत पर होता है कि हम वहां तक चलकर जाएंगे तो एक महीना लगेगा, लेकिन वो थरथराता है, कांपता है, हमें अल्लाह ताला ने मदद अता फरमाई है। तो अहले ईमान का रौब अल्लाह ताला कायम फरमाता है लोगों के दिलों में, लेकिन जब वो ईमान की सिफात ख़त्म हो जाए और ईमान वाला झाग बन जाए, तो फिर वो रौब अल्लाह ताला निकाल लेता है। तो फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से रौब तुम्हारा निकाल लेगा, वला यक्ज़िफन्ना फी क़ुलूबिकुम अल-वहन, और तुम्हारे अंदर बुज़दिली पैदा कर दे। अब दुश्मनों में रौब होता था दुश्मनों के दिलों में, अब हमारे दिलों में रौब हो गया, बुज़दिली आ गई है। क्यों? क्योंकि झाग बन गए हैं, ईमान की सिफात छोड़ दी है, और नफ़ा हमने, नफ़ा जिससे हम दुनिया को पहुंचा सकते हैं नफ़ा, वो हमने छोड़ दिया है। हम नफ़ा पहुंचाने के लिए निकाले गए। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने फरमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, कि तुम तो बेहतरीन कौम हो जो लोगों के लिए निकाली गई। हमें लोगों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए निकाला गया है, हमें अपनी ज़ात के लिए नहीं निकाला गया है, खाने पीने के लिए नहीं बर्पा किया गया है। ये जो उम्मत बनाई गई है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजकर और कुरान नाजिल फरमाकर और ये पूरा निज़ाम शरीयत का देकर, तो अल्लाह ताला फरमाता है ये निकाली गई है लोगों के लिए। अल्लाह ने कुरान शरीफ में फरमाया हम अपने लिए जीते हैं,
तो ये जिंदगी, ये झाग वाली जिंदगी हो जाती है। लोगों के लिए जीना क्या करना है, तअमुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह, के लोगों को भली बात का हुक्म करो, अच्छाइयों का हुक्म करो, बुराइयों से रोको और अल्लाह पर ईमान रखो, ये तुम्हारा काम है। तो दुनिया में अल्लाह ताला जब नेकियां फैलती हैं तो दुनिया में अल्लाह ताला अमन अता फरमाता है, अल्लाह ताला सरसब्ज़ शादा भी अता फरमाता है, और बुराइयां हो जाती हैं, जुल्म सितम आम हो जाता है, तो ये ज़मीन, ये खौफ और ये डर की जगह बन जाती है, हर एक आदमी सरासीमा रहता है, और इसके अंदर फिर अल्लाह ताला का गुस्सा नाजिल होता है, अल्लाह का अजाब नाजिल होता है, फिर इसमें कोई खुशहाल नहीं रहता जब जुल्म सितम आम होता है। तो बुराइयां फैलती हैं, तो किसी भी तरह की बुराइयां हो, झूठ है, गीबत है, चोरी है, जीना है, और कत्ल गारत गरी है, लोगों के हुकूक दबाना है, ये जब दुनिया में आम होते हैं, ये किसी कौम में आम होते हैं या किसी फर्द में होते हैं, तो फिर वो खुशहाली से महरूम रह जाता है। तो तुम्हारा काम ये है कि लोगों के अंदर नेकियों का चलन आम करो, और ज़मीन में तुम नेकियां पैदा करने के लिए भेजा गए हो, नेकियों का रवाज आम करने के लिए तुम्हें भेजा गया है। तअमुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, तुम नेकी का हुक्म करते हो और तुम बुराइयों से रोकते हो, तुमिनून बिल्लाह, और अल्लाह के ऊपर ईमान रखते हो। तो हम लोगों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए भेजे गए हैं, ये काम अगर करने लगे हम तो फिर मजाल नहीं है दुनिया की कि वो हमें ख़त्म करने का ख्वाब देखें। अगर कोई ख़त्म करना चाहेगा तो दूसरे लोग उठ जाएंगे कि ये ख़त्म नहीं किए जा सकते हैं, इसलिए कि ये हमें नेकियां सिखाते हैं, ये अच्छाइयों का हुक्म करते हैं। और ऐसा हुआ है कि मुसलमान किसी जगह से जब जा रहे थे, वहाँ आए और वहाँ कुछ दिन रहे, फिर वो जा रहे थे तो वहाँ के लोग कहने लगे कि तुम नहीं जा सकते यहाँ, हम इन लोगों के साथ नहीं रहेंगे, तुम्हारी वजह से यहाँ चैन था, यह सुकून था, यह राहत थी, फ़ायदा हो रहा था, तो यहाँ तुम रहो, यहाँ से ना जाओ। ये गैरों ने ये बात साबित की है और ये गवाही दी है। तो मुसलमानों की ज़रूरत है, वो एक ज़रूरत है दुनिया की, वो अपनी ज़रूरत को साबित करें, अपनी कीमत को साबित करें, और नेकियों को आम करें, खुद अपने अंदर नेकी पैदा करें। अल्लाह ताला फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फुरकाना व युकफ्फिर अनकुम सय्यातिकुम, कि तुम अगर अल्लाह ताला से डरोगे तो अल्लाह ताला यजअल लकुम फुरकाना, तुम्हारे लिए अल्लाह ताला फ़र्क कर देगा, फ़र्क बना देगा, कि तुम हक और बातिल में फ़र्क पैदा करोगे, खुद भी हक को समझोगे और बातिल को समझोगे, और तुम एक निशान बन जाओगे हक की और बातिल को पहचानने की, कि हक ये है बातिल ये है। जअलकुम फुरकाना व युकफ्फिर अनकुम सय्यातिकुम, और अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। तो एक जगह अल्लाह ताला ने फरमाया कि नूरन तमशूना बिही, कि अल्लाह ताला अहले ईमान को एक नूर दे देता है जिससे वो लोगों में चलते हैं, लोगों में उस नूर के साथ वो चलते हैं। कुरान शरीफ में नूरन यमशी बिही फिन्नास, नूर अल्लाह ताला बाज बंदों को देता है जिस नूर को लेकर वो लोगों में चलते हैं। तो अहले ईमान की अलग शान होती है, एक पहचान होती है, लेकिन आज अहले ईमान की पहचान नहीं है बल्कि बदनामी है। क्यों बदनामी है? उसने अपनी सिफात को छोड़ दिया है, उसने अपने ईमान को छोड़ दिया है। तो हमें चाहिए कि हम आज अपनी सीरत को इख्तियार करें, अपनी कीमत को पहचानें, हमें अल्लाह ताला ने किस लिए भेजा है इस दुनिया में, इस बात को पहचानें, इसी से हमारी दुनिया की ज़िंदगी भी कामयाब बनेगी और आखिरत की ज़िंदगी भी कामयाब बनेगी। बहैसियत उम्मत हम इस वक्त बहुत ही हालात का शिकार हैं, हर जगह वो हमारी जुल्म सितम की दास्तानें हैं जो हैं और रकम की जा रही हैं, और तारीख वो इस वक्त एक मोड़ पर है। क्या या तो मुसलमान होश में आ जाएं और वो ये रास्ता इख्तियार कर लें तो फिर ये दुनिया संवर जाए,
और अगर वो अभी भी होश में नहीं आएंगे तो फिर कहीं ऐसा ना हो कि ये दुनिया और ज़्यादा जुल्म सितम की भट्टी में और सुलगने लगे। तो इसलिए हमें अपनी ज़िम्मेदारी समझना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दी है कि नाफरमानों की मिसाल और फरमाबरदारों की मिसाल कैसी है। ऐसा नहीं कि हम नेकी कर रहे हैं, हम नमाज रोज़ा अदा कर रहे हैं तो हम महफूज रहेंगे, बल्कि ऐसा नहीं है। बल्कि अगर अल्लाह ताला का अजाब आएगा तो उसका हम भी निशाना बनेंगे। और हमें समझना चाहिए कि ये सब दुनिया के लोग नाफरमा फरमा बरदार ये सब एक ही कश्ती के सवार हैं। फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो अल्लाह के हुक्म पर कायम रहता है और जो अल्लाह के हुक्म पर कायम नहीं रहता है, उन दोनों की मिसाल ऐसी है जैसे कि एक कश्ती में है, कुछ लोग सवार होने के लिए आए, उसमें कुरानंदाजी से ऊपर और नीचे तकसीम हो गए। नीचे पानी लेने के लिए नीचे वाले लोगों को ऊपर जाना पड़ता था और फिर पानी लेते थे, क्योंकि नीचे से कोई रास्ता नहीं था जहाँ से पानी लें वो। तो वो कहने लगे कि ऊपर जाने में जहमत होती है, दूसरों को भी जहमत होती है, हम नीचे सुराख कर लेते हैं। तो अगर ऊपर वाले लोग ये समझें कि वो जाने उनका काम जाने, तो फिर वो सब हलाक होंगे, वो बचेंगे नहीं ऊपर वाले भी, कि नीचे वाले लोग सुराख कर रहे हैं। और अगर वो हाथ पकड़ लेते हैं तो वो भी महफूज रहेंगे, वो भी महफूज रहेंगे। कितनी जानदार मिसाल है कि अगर दुनिया में बुराइयां आम होगी तो वो बेड़ा गरक होगा, तो सबका बेड़ा गरक होगा। हमारा भी बेड़ा, हम भी उसी बेड़े में सवार हैं। जुल्म सितम हो रहा है दुनिया में तो हम महफूज नहीं। मुआशरा, अगर मुआशरा करप्ट है और वो जुर्म करने वाला है, जराइम में मुलव्वत है, तो जो नेक लोग हैं वो अपने आप को उससे अलग ना समझें, वो अलग ना समझे, बल्कि वो परेशान हो जाएं, बेचैन हो जाएं कि ये लोग जो जुल्म कर रहे हैं, जो जुर्म कर रहे हैं, ये हमारी कश्ती को डुबोने वाले हैं। तो बहरहाल हमें अल्लाह ताला के दीन को आम करने के लिए हमें उठ खड़ा होना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान शरीफ में यह फरमा रहा है कि अगर तुम अल्लाह के दीन के लिए उठ खड़े हो और अल्लाह के दीन को फैलाओ और अल्लाह के दीन के लिए कुर्बानी दो, तो तुम अल्लाह ताला के महबूब बन जाओगे और अल्लाह ताला तुम्हें दुनिया में साबित कदम रखेगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह, ऐ ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह ताला की मदद करो तो अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदम जमा देगा। कैसी बात है, अल्लाह ताला की मदद कौन कर सकता है, लेकिन अल्लाह ताला मदद मान लेता है कि ये बंदा दीन फैला रहा है मेरा, मेरे कुरान को सिखा रहा है, मेरा कलमा दुनिया में आम करने की कोशिश कर रहा है, ये मेरी मदद कर रहा है। अल्लाह अपनी मदद मानता है उसको, तो फरमाता है तुम मेरी मदद करोगे मैं तुम्हारी मदद करूँगा, यंसुरकुम। और अल्लाह ताला की मदद की क्या ज़रूरत नहीं है हमें, हर आन ज़रूरत है, हर लम्हे ज़रूरत है। और अभी तो वाज़े हो गया है कि अल्लाह की मदद हमसे हट गई है तो क्या हालत बन गई हमारी। अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह ताला हमारी मदद फिर फरमाए, फिर हमें ताकत नसीब फरमाए, फिर हमें दुनिया में बाकी रहने का मौका दिया जाए अल्लाह ताला की तरफ से, तो हम अल्लाह के दीन को गले लगाएं, अल्लाह के दीन को लेकर उठ खड़े हों। और यही हमारी ज़िंदगी का राज है, यही हमारी कामयाबी का राज है। इसी से हमारी ज़िंदगी, जो हकीकी ज़िंदगी है, वो कायम रह सकती, वरना तो फिर मौत है। मौत है हमारे लिए, दुनिया की भी मौत है, आखिरत की भी मौत है। अब हमें ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना चाहिए। एक जगह अगर मुसलमान भाई परेशान है, मज़लूम है, और हर जगह उसके असरात देखने में आ रहे हैं, तो हमें जो अमन नसीब है थोड़ा बहुत, उस पर खुश नहीं रहना चाहिए, बल्कि होश में आना चाहिए और हमें अब तैयारी करना चाहिए। और हमें हमें ये जो है गफलत की नींद हमें छोड़ देना चाहिए। हमें अल्लाह ताला से दुआएं भी करना चाहिए, नमाज़ों का भी एहतमाम करना चाहिए। और जो हमारे अंदर जहालत है दीन से, सबसे बड़ी बात यह है कि दीन से जहालत है, इल्म नहीं है हमारे पास, तो हम अपने कैसे हम अल्लाह के दीन की मदद करें, हम इल्म को आम करें, अल्लाह का दीन है इसका इल्म अपने बच्चों को सिखाएं, अपनी कीमत बनाएं, अपने आप को कीमती बनाएं, एक प्लान बनाएं कि हम कैसे कैसे ताकतवर बन सकते हैं। इल्म ताकत है, बड़ी ताकत है, अल्लाह ताला के दीन का इल्म ये बड़ी ताकत है, ईमान बड़ी ताकत है। तो हमारे अंदर ना ईमान है, ना इल्म है, ना अमल है, ये यही चीज़ें हैं कि ईमान हमारा कामिल होना चाहिए, पुख्ता होना चाहिए, अल्लाह के ऊपर ईमान। हमारा ईमान भी तो खोखला है, हमारी तौहीद भी तो सालिम और महफूज नहीं है।
तौहीदी में हम कच्चे हैं, अल्लाह पर भरोसे में कच्चे हैं, तो ये पुख्ता हो। फिर इल्म हमारे अंदर हो, अपने बच्चों को कुरान का इल्म सिखाएं और हदीस का इल्म सिखाएं। जब तक ये नहीं होगा, जब तक हम इस दुनिया में बाकी रहने का जवाज़ हमारे लिए नहीं होगा। और फिर अमल हमारा अच्छा होना चाहिए कि कोई हमारे अमल में कोई उंगली ना उठाए, हम खयानत करने वाले ना हो, झूठ बोलने वाले ना हो, हम दूसरों के हुकूक तलफ करने वाले ना हो, बल्कि हमारा बिल्कुल मामला वाज़े हो, साफ हो, दामन बिल्कुल पाक हो कि ये बहुत ही साफ लोग हैं, ईमान है तो अमानतदारी भी है इनके अंदर, ये किसी का हक नहीं दबाते हैं, तो ऐसी हमारी पहचान हो जाए और फिर लोगों के लिए खैरख्वाह बने हम, अपने मुसलमान भाइयों के लिए भी और सबके लिए भी, सबको फ़ायदा पहुंचाने वाले बने। इस वक्त ज़रूरत है, आप अपना नफ़ा साबित कीजिए कि ये हमें फ़ायदा पहुंचाते हैं, ये कैसे जुल्म का निशाना बन रहे हैं, वो आपके बारे में वो खड़े हो जाएं और वो आपका दिफा करने लगें। और उनको अगर कलमे की दावत आप डायरेक्ट नहीं दे सकते तो इनडायरेक्ट तौर पर अपने अखलाक से दीजिए और अपने अमल से दीजिए। अगर इस तरीके से भी हिकमत के साथ अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह के रास्ते की दावत, अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाओ हिकमत के साथ और अच्छी नसीहत के साथ, तो हिकमत हर ज़माने की अलग अलग होती है, बदल जाती है हिकमत। अगर ये अगर इसमें आप किसी से ये नहीं कह सकते डायरेक्ट कलमा पढ़ लो, तो आप अखलाक अपने ऐसे बना लीजिए कि वो मजबूर हो जाए कि ये कहाँ से इतने अच्छे अखलाक हो गए, ये आदमी इतना अच्छा कैसे बन गया, उनके अंदर खुद एक तलब पैदा हो जाए, ये भी आपकी दावत हो जाएगी। ये हिकमत की यही दावत है कि हम किसी भी तरीके से ईमान की तरफ लोगों को रागिब कर दें, ईमान से मुतनफ़िर ना करें। तो हमारे पड़ोस में है और उसको ईमान की कीमत नहीं मालूम, ईमान की हकीकत नहीं मालूम, ये हमारे लिए बहुत शर्म की बात है कि बहुत बाहर से लोग आते हैं, कहते हैं कि आप लोग ऐसी जगह रहते हैं जहां सारे मुशरिक हैं और आप इनको तौहीद नहीं समझा सके और इनको ईमान नहीं समझा सके, बड़े ताज्जुब की बात है। तो ये वाकई हमारे लिए ताज्जुब की बात है कि हम अपने बरादरान वतन को ईमान नहीं समझा सके, अखलाक नहीं समझा सके, कीमत नहीं, क्योंकि हम खुद नहीं पहचान पा रहे हैं। तो इसलिए हमें अगर बाकी रहना है दुनिया में, सरफराजी के साथ रहना है, एक इस्लाम की शान बन करके रहना है दुनिया में भी और आखिरत में भी कामयाब होना है, तो फिर हमें ये इख्तियार करना चाहिए और इसके लिए हमें कोशिश करना चाहिए, हमें ख्वाब गफलत से बेदार होना चाहिए। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए, इसके लिए तैयारी करें और तैयार हों और तश्कील अपने आप की करें इंशाअल्लाह।